हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारी यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में आपको एक ऐसी ट्रिक के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से आप यहाँ पर अपने स्पीकर में आवाज़ कम आती है। आपके स्पीकर में यहाँ पर साउंड में मोबाइल के पानी चला जाता है और यहाँ पर कुछ धूल या मिट्टी बैठ के आपकी जो मोबाइल की आवाज़ है वो बहुत धीरे से आ रही है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप अपना मोबाइल बिना खोले ही यहाँ पर आप कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो बेसिकली इसके लिए आपको यहाँ पर अपने क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और मैं एक वेबसाइट बताऊंगा, इस वेबसाइट पर आपको यहाँ पर विजिट कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे तो यहाँ पर फिक्स माई स्पीकर नेम से एक यहाँ पर वेबसाइट आपको सर्च कर देना है। देख सकते हैं फिक्स माई स्पीकर। तो जैसे ही यहाँ पर सर्च करेंगे आपके सामने देख सकते हैं फिक्स माई स्पीकर की जो फर्स्ट नंबर में एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो आपको इस वाली वेबसाइट पर विजिट कर देना है। तो जैसे इस वाली वेबसाइट पर विजिट करेंगे आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे और यहाँ पर आप मैनुअली यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं हाउ टू, मतलब ये वर्क कैसे कर सकता है। तो आपको क्या करना है, देख सकते हैं यहाँ पर एक आपको एक वाटर के ड्रॉप का एक सिंबल आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, उस पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके साउंड में एक बजर, मतलब यहाँ पर एक साउंड बजेगा जो क्रिएट करेगा पूरा धूल और मिट्टी जो भी यहाँ पर अपना साउंड में छुप रखा है उसको यहाँ पर क्लीन करेगा। तो जैसे उस पर आप क्लिक करेंगे तो इसी तरह आपको यहाँ पर 30 सेकंड तक इसको यहाँ पर प्ले कर देना है। तो इसके बाद यहाँ पर क्या होता है, एक साउंड ऐसा क्रिएट करता है कि वो साउंड क्रिएट होने के बाद जो भी यहाँ पर अपने साउंड पर धूल मिट्टी जमा हुई है उसको यहाँ पर वो साउंड क्लीन करने का काम कर सकता है। तो इसी तरह इस वेबसाइट की मदद से आप यहाँ पर अपने स्पीकर को यहाँ पर क्लीन कर सकते हैं और यहाँ पर जो पहले आपका मोबाइल का साउंड आता था और अभी के यहाँ पर आप डिफरेंस देख सकते हैं। तो गाइस इसी तरह यहाँ पर आपने यहाँ पर स्मार्टफोन में जो भी यहाँ पर साउंड प्रॉब्लम है इस वेबसाइट के जरिए यहाँ पर आप यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।